Assalamu alaikum. In today's lecture, we are going to start heart sounds. There are a lot of heart sounds, so we will divide. The first one is normal sounds. There are four normal sounds, basically two: the S1, that is very normal, S2, very normal, in some cases S3 and S4, these are also normal, but in some cases rare. The second one is abnormal heart sounds. You can write normal. So abnormal, these are S3 and S4, these are abnormal. Normal. The third one is third heart sound that accounts is murmur. Just remember one thing: murmur is never normal, it is abnormal. So there are two types of murmurs. The first one is systolic, and the second one is diastolic murmur. In systolic murmur, we have subdivisions. So the first one is ejection, systolic murmur. I hope you remember that in previous lecture we studied that the ejection is always in systole or systole, because the heart is pumping, the ventricles are contracting, so to push out the blood from ventricles towards lungs or systemic circulation. So the second systolic murmur is pansystolic murmur. Pansystolic murmur. We will read about these murmurs in further pages or further lecture. We will go in detail. The third one is functional flow murmur, and the fourth last murmur is late systolic murmur. And talking about the diastolic murmurs, it has only two. The first one is mid diastolic murmur, and the second one is early diastolic murmur. And here is main point that I want you to remember is always focus on ventricles while studying about murmurs, because the atrium just contribute, but it's not important. This is important for MCQs. Okay, this was second, this was third, and now talking about the fourth type, that is continuous machinery
murmur. In this, systole as well as diastole is involved. Very important. And then we have fifth classification, that is others. In others we have opening, snap, murmur. The second one is click. The third one is pericardial rub, pericardial rub. The fourth one is pericardial knock. Now, going in detail, so talking about the sounds, the first one was S1 sound. Now, S1 is first heart sound. And the question is why it is produced and how it is produced. It is produced due to closure of mitral and tricuspid valve. So we will listen pathologically the soft S1 sound in mitral regurgitation, I will explain what is regurgitation. The second one is tragus regurgitation. The third one is severe mitral stenosis. And this was soft S1 sound, and we will hear the loud S1 sound in mild to moderate mitral stenosis. And now talking about the second heart sound, that is S2. This is second heart sound. And again, how it is produced? It is produced due to closure of pulmonary and aortic valve. Now see the difference. The first heart sound was produced due to the closure of mitral and tricuspid valve, but here the S2 sound is produced due to the closure of pulmonary and aortic valve. अगर उर्दू में बोलें तो mitral valve और tricuspid valve जब बंद होंगे तो S1 प्रोड्यूस होगी, और S2 तब प्रोड्यूस होगी जब pulmonary और aortic valve ये बंद होंगे. जो S1 साउंड है उसकी डिवीजन नहीं होती नॉर्मली, लेकिन जो S2 है ये नॉर्मली दो कंपोनेंट्स होते हैं इसके. इट हैज़ टू कंपोनेंट्स. You can write two components. The first one is
A2. The second one is P2. A2 is again divided, if pathologically we see, it is divided into two parts. That one is soft A2 and loud A2. P2 it has no components. If it is even pathological, it exchange with A2, but इसकी soft या loud नहीं होती. So in which disease or in which pathology we will find soft A2 sound? That will be in aortic stenosis and aortic regurgitation. लाउड A2 जो हमारे पास साउंड है S2 का पार्ट है, फर्स्ट कंपोनेंट ऑफ A2 इन लाउड फॉर्म, ये हमें मिलेगा ओनली इन सिस्टमिक हाइपरटेंशन. और जो P2 है, इट इज divided if in soft form, ये हमें मिलेगा in pulmonary stenosis and pulmonary regurgitation. और जो P2 है लाउड, ये होगा पल्मोनरी हाइपरटेंशन में. नाउ seeing systemic circulation here and pulmonary hypertension, now we can make a guess कि ये जो साउंड है कौन से वॉल्व से है, because it is supplying blood towards systemic circulation, greater circulation, and this valve is involved in pulmonary circulation, that was lesser circulation. Now pathologies, first of all, like mitral regurgitation. What is that? Suppose this one is left atrium and it is supplying blood to left ventricle. Here the blood is coming from left atrium to left ventricle. It is normal, and when the ventricle will start contracting, तो blood, ये valve close होगा और blood आगे move करेगा. This is normal phenomena. बट होता क्या है कि जब ventricle contract करता है तो blood इधर जाने के साथ साथ back flow करता है. ये जो back flow है ना, this back flow is abnormal and this abnormality produces sound. जो blood इस तरफ जाता है, this is pathology. तो यहाँ पे जो sound बनती है उसको हम मरमर बोलते हैं. And what is called? That is pan systolic murmur. क्योंकि ये माइट्रल वॉल्व के अंदर रिगर्जिटेशन होती है, बैक फ्लो हो रहा है, एबनॉर्मल बैक फ्लो रिगर्जिटेशन होता है. तो जब उसके बाद सेकंड हमारे पास सेम पॉइंट पे सेकंड कंडीशन है, माइट्रल थी तो हमारे पास नेक्स्ट होगी ट्राइकस्पिड. ट्राइकस्पिड
रिगर्जिटेशन। जब वर्ड रिगर्जिटेशन का आएगा तो फ़ौरन हम यही सोचते हैं कि बैक फ्लो हो रहा है कहीं से। तो कहाँ पे हो रहा है? ट्राइकस्पिड वॉल्व से। द बैक फ्लो एट ट्राइकस्पिड वॉल्व इज़ ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। अगेन अगर हम इसको डायग्राम के साथ समझें तो सपोज दिस वन इज़ राइट एट्रियम, ये ट्राइकस्पिड का एरिया, ये राइट वेंट्रिकल। अब यहाँ से ब्लड का यहाँ पे आना नॉर्मल है, ठीक है, दिस इज़ नॉर्मल। बट होता क्या है कि ब्लड इधर मूव करेगा व्हेन दिस वेंट्रिकल, ये होगा, इसको आगे पल्मोनरी एरिया में भेजना है ब्लड। जैसे ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा, इस वॉल्व का क्लोज होना नॉर्मल है, इस वॉल्व का ओपन होना नॉर्मल है ताकि ब्लड आगे जा सके। लेकिन होता क्या है, ब्लड यहाँ जाने के साथ साथ ब्लड बैक फ्लो करता है राइट एट्रियम की तरफ, हालांकि नॉर्मली ऐसा नहीं है। तो जब ब्लड बैक फ्लो करेगा, दिस विल प्रोड्यूस अ साउंड, दैट इज़ अ मर्मर। और सेम पैनसिस्टोलिक मर्मर होगा, बट वो होगा ट्राइकस्पिड का। तो आप याद करेंगे ट्राइकस्पिड का पैन सिस्टोलिक मर्मर। और मर्मर जहाँ पे भी होगा वो पैथोलॉजी होगी, दैट इज़ नॉट नॉर्मल। अब हम बात करते हैं, अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था स्टेनोसिस का। सबसे पहले जैसे मैंने रिगर्जिटेशन को ईजी किया कि बैक फ्लो हो रहा है ना जहाँ पे ब्लड, एबनॉर्मल बैक फ्लो, तो वो रिगर्जिटेशन है। इसी तरह जो स्टेनोसिस है वो है, उसको आप समझें थिकनिंग ऑफ द ल्यूमेन, और जिससे ब्लड का रास्ता ब्लॉक हो रहा है। अब कहाँ पे हो रहा है वो अभी हम पढ़ते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस। अब इसके सबसे पहले समझ लें स्टेनोसिस क्या है। ये एक वेसल है, नॉर्मल ब्लड फ्लो हो रहा है इसमें, नो स्टेनोसिस। लेकिन सेम वेसल है, लेकिन वो किसी वजह से थिक हो गई है यहाँ से, जिसकी वजह से जो ब्लड फ्लो है वो हिंडर कर रहा है, वो रुक रहा है। अब जब हमने इस चीज़ को ये देखना है, अब ब्लड फ्लो जो यहाँ से करेगा वो कुछ शोर पैदा करेगा, कुछ आवाज़ पैदा करेगा, बिकॉज उसके लिए उतना रास्ता नहीं है जितना उसका होना चाहिए। प्रेशर आ रहा है पीछे से, आगे निकलना भी है। तो यहाँ पे जो साउंड प्रोड्यूस होगी वो साउंड पैथोलॉजिकल होगी, और वो स्टेनोसिस की वजह से होगी। दिस इज़ स्टेनोसिस। तो अब हम देखते हैं कि ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस क्या है। सो टेकिंग राइट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल, ठीक है। तो होता क्या है, यहाँ पे स्टेनोसिस हो जाती है, ठीक है। अब जो ब्लड सपोज यहाँ से यहाँ तक के एरिया में नीचे पहुँचना था, अब वो हिंडर कर रहा है, अब वो रुक रहा है, उसके पास रास्ता उतना नहीं है नीचे पहुँचने के लिए, ठीक है। तो अब होगा क्या, यहाँ पे ब्लड रुकेगा और साथ में प्रेशर के साथ जाएगा। तो जहाँ पे स्टेनोसिस की वजह से साउंड प्रोड्यूस होगी ड्यू टू स्टेनोसिस, तो वो साउंड कहलाएगी क्या? मिड डायस्टोलिक मर्मर। उसके बाद अगर देखा जाए, लेफ्ट एट्रियम से ब्लड को जाना है लेफ्ट वेंट्रिकल में, और उसी तरह इधर भी स्टेनोसिस हो जाती है। तो क्या ये ब्लड इधर जाएगा इजीली? कभी भी नहीं जाएगा। तो ये हिंडर होके जाएगा, रुक के जाएगा, साउंड प्रोड्यूस करके जाएगा। तो ये साउंड क्या कहलाएगी? इट विल बी कॉल्ड एज मिड सेम डायस्टोलिक मर्मर। बट होगी किस चीज़ की? माइट्रल स्टेनोसिस। माइट्रल स्टेनोसिस, ठीक है। तो माइट्रल स्टेनोसिस क्योंकि माइट्रल वॉल की स्टेनोसिस हुई है, ट्राइकस्पिड क्योंकि ट्राइकस्पिड की हुई है, ठीक है। ये ब्लड फ्लो आगे हम आपको पता ही है, बना लेंगे आगे
अब हम अगली डिजीज़ की तरफ मूव करते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास है एओर्टिक स्टेनोसिस। अब होता क्या है कि सपोज ये लेफ्ट एट्रियम है, नॉर्मल ब्लड फ्लो हो रहा है इसका टुवर्ड्स लेफ्ट वेंट्रिकल। तो अब लेफ्ट वेंट्रिकल जो है इसको सप्लाई करना है ब्लड एओर्टा की तरफ, ठीक है, और एओर्टा ने भेजना है पूरा सिस्टमिक सर्कुलेशन की तरफ। बट होता क्या है, स्टेनोसिस हो जाती है एओर्टा के अंदर या एओर्टा के स्टार्ट में, कहीं पे भी हो सकती है, जिसकी वजह से अगेन यहाँ पे ब्लड को हिंड्रेंस मिलती है, ब्लड को रुकना पड़ता है। सो दैट हिंड्रेंस दिस विल प्रोड्यूस साउंड। तो ये क्या होगा कि मर्मर होगा, किस वजह से, एओर्टिक स्टेनोसिस की वजह से। तो वो मर्मर कहलाएगा क्या, दैट पैथोलॉजिकल साउंड विल बी कॉल्ड एज इजेक्शन। रिमेंबर दैट, इजेक्शन, सिस्टोलिक मर्मर। मुझे थोड़ा सा मैं इसको इजी करता हूँ। इजेक्शन इसलिए बिकॉज लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है पावर के साथ, ताकि वो ब्लड को पूरी बॉडी तक भेज सके। तो यहाँ पे ब्लड की हो रही है इंजेक्शन। लेकिन जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वो सिस्टोल होता है। सो इजेक्शन, सिस्टोल, और जो साउंड है वो पैथोलॉजिकल है और दैट इज़ कॉल्ड मर्मर। उसके बाद हम आगे चलते हैं पल्मोनरी स्टेनोसिस। अब पल्मोनरी की तरफ है तो हम पल्मोनरी वॉल्व जो है ना हमारे पास, हम उस पर चलेंगे। अब राइट एट्रियम नॉर्मल है, राइट वेंट्रिकल, और ये पल्मोनरी ट्रंक आ गई है, ठीक है। अब ब्लड को इधर जाना है, बट यहाँ पे अगेन स्टेनोसिस हो जाती है। फिर ब्लड हिंडर करेगा, उसी तरह साउंड पैदा करेगा, यहाँ पे भी एक्यूमुलेट करेगा, यहाँ पे भी जमा होगा, तो साउंड प्रोड्यूस होगी। दैट पैथोलॉजिकल साउंड इज़ मर्मर। और ये कौन सा मर्मर है, ये भी इजेक्शन, सिस्टोलिक मर्मर। बट ये है किसका, पल्मोनरी स्टेनोसिस की वजह से, ड्यू टू पल्मोनरी स्टेनोसिस। फिर हमारे पास है रिगर्जिटेशन। जैसे अभी हमने एओर्टिक स्टेनोसिस पढ़ी है, इसके बिल्कुल नीचे अभी हम पढ़ते हैं एओर्टिक रिगर्जिटेशन। अगेन रिगर्जिटेशन का मतलब है बैक फ्लो एबनॉर्मल। लेफ्ट एट्रियम दैट इज़ वेरी नॉर्मल, लेफ्ट वेंट्रिकल जो ब्लड भेज रहा है सपोज एओर्टा की तरफ। अब होता क्या है कि ब्लड को इधर आना है, लेकिन किसी पैथोलॉजी की वजह से ब्लड वापस जाता है इधर। अब प्रेशर डिफरेंस हो सकता है कि लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर जितना प्रेशर होना चाहिए था ब्लड को पुश करने के लिए उतना नहीं हो पा रहा है, या एओर्टा का किसी वजह से प्रेशर बढ़ गया है। सपोज यहाँ पे 0 हो जाता है mmHg और एओर्टा का 80 होता है mmHg, या इससे भी ज़्यादा हो जाता है, या ये सपोज ये 80 हो जाता है, ये 120 हो जाता है, तो ब्लड बैक फ्लो करेगा। दिस बैक फ्लो विल प्रोड्यूस अ साउंड। तो वो क्या कहलाएगा, अब थोड़ा सा हम यहाँ पे देखते हैं। हमने इसको इजेक्शन बोला था एओर्टिक स्टेनोसिस में, बिकॉज उस वक्त सिस्टोल स्टार्ट था या सिस्टोल चल रहा था। लेकिन अब इधर क्या हो रहा है कि डायस्टोल को स्टार्ट होना है इधर। जैसे ये बंद होगा आगे चला जाएगा, फिर जो बैक फ्लो आएगा तो यहाँ पे डायस्टोल स्टार्ट होगा। सिस्टोल तो एंड हो रहा है, तो इसलिए ये मर्मर कहलाएगा एंड डायस्टोलिक मर्मर ड्यू टू एओर्टिक स्टेनोसिस, ठीक है। अब जैसे पल्मोनरी स्टेनोसिस पढ़ा था उसी तरह, नॉट स्टेनोसिस, दिस इज रिगर्जिटेशन। ऐसे जैसे पल्मोनरी स्टेनोसिस पढ़ा था उसी तरह
पल्मोनरी रिगर्जिटेशन। अब इसमें क्या होगा, हमारे पास राइट एट्रियम वेरी नॉर्मल, उसके बाद हम जाते हैं राइट वेंट्रिकल में। राइट वेंट्रिकल को ब्लड प्रोवाइड करना है पल्मोनरी ट्रंक की तरफ, ठीक है। अब होता क्या है, नॉर्मल ब्लड यहाँ पे आना है, बट ब्लड बैकफ्लो स्टार्ट करता है, जो एक्यूमुलेट करेगा राइट वेंट्रिकल के अंदर और साउंड प्रोड्यूस करेगा, एंड दैट साउंड इज अगेन कॉल्ड अर्ली diastolic murmur due to pulmonary regurgitation. इन नेक्स्ट लेक्चर हम पढ़ेंगे VSD वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, ASD और जो रिमेनिंग डिजीज़ें हैं जिनकी वजह से मर्मर या अदर साउंड्स प्रोड्यूस होते हैं।